What is up everyone, मैं K9 Barbarian और मैं खेल रहा हूँ Assassin's Creed Revelation। दोस्तों Brotherhood complete करने के बाद मेरे दिमाग में ये आया कि क्यों ना मैं Ezio Trilogy पूरे complete क्यों नहीं कर लेता। मैंने दो पूरे गेम perfect complete कर लिए हैं और एक पार्ट Ezio का छोड़ देना ठीक नहीं होगा, और मैं सोच रहा हूँ कि मेरे पास अभी कोई चॉइस नहीं था कोई गेम खेलने के लिए, तो मैं इस गेम को खेलूँगा। और हाँ, मैं अगला गेम सेंट्स रो भी खेलूँगा, बस थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था उसको इंस्टॉलेशन में, कुछ प्रॉब्लम क्योंकि फॉर्मेट किया हूँ इसलिए, तो उसको मैं आगे इंस्टॉल करके खेलूँगा। और ये गेम बहुत ही अच्छा है दोस्तों, मैं इसे खेल चुका हूँ और ज़्यादा लंबा भी नहीं होगा दोस्तों, शॉर्ट में जल्दी ख़त्म हो जाएगा और आपको स्टोरी जानने भी मिलेगा किसका, अल्तायर इब्न ला अहद, हाँ इसका। तो अपन स्टोरी जानने के लिए आगे खेलते हैं और रोज की तरह मेरे घर के बाहर शोर शराबा हो रहा है, तो अपन मिशन स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये मैं सेव बनाया था पहले सिर्फ चेक करने के लिए, अब मैं फिर से सेव बनाता हूँ पर इस बार सिर्फ K9 लिख के K9। We can keep him like this for a few days, maybe a week. Call ahead. Tell him we're on our way. As soon as we're clear. बेहोश हो गया अपना डेजमंड कत्ल करने के बाद। Your life has changed so much in so little time. 2 months ago, you were pouring shots for bankers and celebrities. But now look at you. You're an assassin. One of us. One of the good guys. Isn't that nice? Men and women dedicated to protecting and preserving human life and liberty. Not like those Templars. Cold and calculating autocrats, drunk on power, obsessed with order, all that. We're doing our best to stop them. Yeah. Doing our best. But you remember all this, right? You remember the Animus, the machine we use to unravel genetic memories and relive the lives of our ancestors? First, you were Altair, a stoic 12th century assassin from the Holy Land. Then, you were Ezio Auditore, a wealthy Italian with charisma and a talent for revenge. So, what do you three have in common? That's right, the Apple of Eden. That strange artifact left behind by those people. The ones who came before. You know the apple's power. You felt it for yourself. Oh, it's been fun, hasn't it, Desmond? But that's about to change. Your mind is fragmented, falling to pieces. And if you don't find a way to wake up, you may lose yourself forever. Okay, I shut down the Animus monitoring system to free up a lot of memory, but even like this, it's still risky. Desmond will be fine. The partition worked, the Animus is stable, and his signs are good. For now. But this was built to recreate memories, not simulate entire cognitive processes. The Animus will do its part, and Desmond will do the rest. तो डेजमंड अभी तक बेहोश है और वो उठा नहीं है। एनिमस में अटक गया लगता है। वोहो अपन आगे बढ़ते हैं। मुझे लगता है कि दोस्तों ये गेम पूरा अपोजिट है दोनों पार्ट से, पूरा डार्क है, वो पूरा एकदम लाइट था पर ये डार्क है। Just walk right past me. Hello. 16? Subject 16. Tell you my name. Oh, God damn it, I'm still in the Animus? What a shock you suffered out there. Rebecca, get me out of here. They can't help you, Desmond. You're a broken man. Your mind, it's broken. Broken? I feel fine. So did I. Hey!
Look at me now! Let's talk, buddy. Walk with me. चल रहा हूँ मैं. It's nice, isn't it? We're in the guts of the Animus. The original test program. No memories here, just basic physics, weather simulations. Hello, world. You're lucky someone up there had the sense to plug you in here. It saved your life. Saved it from what? Right now, you should be sitting in a hospital ward, drooling and chewing on your tongue. For now, the Animus is keeping you intact. Keeping all your ancestors from collapsing into one big mess. But if you can't find a sync nexus, all those personalities will smash together. But that won't be pretty. A sync nexus? I'm getting there, hold on. There. That thing is your way out. You're screwing with me. Here's the problem. Your brain is hash. Too many ghosts in your head, too many voices, so how do you fix that? You claw your way back into the stored data, you find unfinished memories, and you crack them open. Finish what you started, until your ancestor has nothing left to show you. That is a sync nexus. And when you find it, the Animus can separate Desmond from Ezio and Altair and send you home. Back to your body. How do you know all this? Because it happened to me. But my body, it's worm food now. So I'm stuck here. A word of warning, when you step through there, everything changes. Nothing feels normal. But you are still in control, and it's up to you to find your way out. Right. If you hurry, you might make it back in time for Lucy's funeral. What? Oh, I thought you knew. Lucy. Oh, God. I'm so sorry. Wasn't me. Wasn't me. It was that voice. Juno. She took hold of me. She made me. Khatarnak. तो अपन अंदर चलते हैं. तो वो सब्जेक्ट 16 था जो यहाँ फंस गया था और उसकी बॉडी बाहर नहीं थी करके वो वापस नहीं जा पाया. तो उसने बताया है कि अपन को अपने पूरे मिशन कंप्लीट करने पड़ेंगे. ओहो, सुनाई दे रहा है. तो पूरे मिशन कंप्लीट करने पड़ेंगे अपने एंसेस्टर के, तभी अपन बाहर जा सकते हैं. और ये अपन करेंगे. यूबीसॉफ्ट प्रेजेंट. मैं अभी तक बोला नहीं था, मैं बोलना चालू करूंगा. थोड़ा देर आप लोगों को सुनने दिया, थोड़ा सुन ले करो दोस्तों, तभी स्टोरी पता चलेगा. ये हाँ हाँ ठीक है, मैं समझ रहा हूँ सब चीज. ये नहीं जानता ये क्या लिखा है. हाँ, शहर लोगों का नाम है. तो Claudia, my dearest sister, I have been in Acre a week now, safe and in high spirits, but prepared for the worst. The men and women who have fed and sheltered me here also give me warning that the road to Masyaf is overrun by mercenaries and bandits, not native to this land. What this could mean, I dread to guess. When I first set out from Roma 10 months ago, I did so with a single purpose, to discover what our father did not. In a letter written the year before my birth, he makes mention of a library hidden beneath the stones of Masyaf Castle, a sanctum full of invaluable wisdom. So what will I find when I arrive there? Who will greet me? A host of eager Templars, as I fear most strongly. Or nothing but the whistling of a cold and lonely wind. Masyaf has not been home to the Assassins for almost 300 years now. Can we still claim it for our own? Are we welcome there? Ah, I am
am wary of this fight, Claudia. Not because I am tired, but because our struggle seems to move in one direction only, towards chaos. Today, I have more questions than answers. This is why I've come so far. To find clarity. To find the wisdom left behind by the great Altair. So that I may better understand the purpose of our fight. And my place in it. Should anything happen to me, Claudia, should my skills fail me, or my ambition lead me astray, do not seek retribution or revenge in my memory, but fight to continue the search for truth, so that all may benefit. My story is one of many thousands, and the world will not suffer if it ends too soon. हेल गेम चालू हो गया दोस्तों, वो भी तबाही सिनेमेटोग्राफी के साथ। अपन आगे चलते हैं और ये है अल्तैयर। देखो अल्तैयर इब्न लाहद, इसका नाम रटने में मेरे को टाइम लग गया था। बड़ा ही खतरनाक है नाम यार उसका। अल्तैयर सीरिया का बंदा रहता है, अगर आप उस स्टोरी जानेंगे तो। मेरे को मारेगा फौजी, सबका चाचा हूं मैं। चलो चलो, ये अच्छा है क्या? मस्त लग रहा है क्यों? अपना एक्सियो थोड़ा बूढ़ा हो गया है। थोड़ा क्या, बहुत बूढ़ा हो गया है। एक तरफ का काम कर रहा है, एक तरफ का टूट गया शायद। हाँ मेरे घर के बाहर हल्ला, क्या बताऊं मैं, आतंकी लोग। ओ शिट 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 शिट, जाना ही पड़ेगा मेरे को लग रहा है। हट, क्या रे तुम क्या समझते मेरे को, मैं बहुत ही खतरनाक आदमी है। मैंने दुनिया के बड़े बड़े डॉन लोगों को निपटाया है, तुम लोग किस किस खेत की मूली हो। इसका मैप बड़ा अजीब है दोस्तों, एकदम जीपीएस टाइप का लगता है, वो भी सैटेलाइट वाला। मेरे को इतना कंफ्यूजन होता है, अम्मा क्या बताएं मैं। एकदम फ्लुएंट चल रहा है गेम, मैं खुश हूँ बस, और कुछ नहीं, मेरे को यही चाहिए। ए चल रहे बाबू। मैं आप लोग को अपने स्टीम के गेम्स दिखाने की सोच रहा था दोस्तों, फिर मेरा मन बदल गया। मैं दिखाने ही वाला था, बहुत सारे गेम है मेरे पास, फिर मैं सोचा नहीं ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। चढ़ जा, किसका मुंह ताक रहा है। अरे बाबू, हाँ चढ़ गया चढ़ गया। हाँ माहौल ठंडा है दोस्तों, ऐसा माहौल अपने को फिरेंजे और रोम में नहीं मिलेगा। हट अत्याचारी पुरुष। ए मैं रेसिंग में फर्स्ट आने वाला ही, ऐसे। अच्छा नहीं नहीं नहीं, उधर नहीं, इधर इधर। अब किधर, इधर। दोनों का डीएनए क्या एकदम वो हो रहा है क्या, फ्लक्चुएट हो रहा है या फिर मिक्स हो रहा है, ऐसा कुछ है। ओ टू इंटरैक्ट, लात मारेगा लग रहा है मेरे को, लग रहा है मेरे को याद है ऐसी कुछ करता है ये।
Uy, vale. Exio to go tak hore mein export hai baba. तलवार मत निकाल। हाँ, हो गया। मेरे को मालूम नहीं था मैं इतना एक्सपर्ट है। लूट तो करेंगे अपन। इस जगह का मिशन जल्दी जल्दी खत्म करते, बहुत लंबा होने वाला है वीडियो दोस्तों, मैं सच बता दे रहा हूँ। और जिन लोग तो आधे लोग तो देखेंगे ही नहीं, इन केस आप लोग देख रहे हैं तो बता दीजिए उन्हें। ओहो मम्मा, बच गया बच गया बच गया। क्या ग्लिच आया? यस ऑफ कोर्स ग्लिच आया। ओहो तू भी देख लिया, मैं सोच रहा था सब साइलेंट होगा। साइलेंट ही होना चाहिए, नहीं तो मैं वायलेंट हो जाऊंगा। ये गेम में ग्लिच है हल्का फुल्का, पुराना गेम है दोस्तों, होगा ही, या फिर मेरा कंप्यूटर, क्या बताऊं मैं। Be merciful, please. I am a working man with a family. Oh. Doing what kind of work? Digging mostly. It took me a year to find this chamber. And for the past 3 months, I've been trying to break through this door. You've not made much progress. I have not made a dent. This stone is harder than steel. I doubt you will. This door is guarding objects more valuable than all the gold in the world. Oh, oh. Do you mean gemstones? There are keyholes here. Where are the keys? These Templars found one beneath the Ottoman Sultan's palace. As for the others, I suppose the little book will tell them. Hmm. What book? A journal of some kind. That ugly captain, he carries it with him wherever he goes. Go home. Find work with honest men. Oh, I would love to leave this place. But these men, they will murder me if I try. Pack your tools. Agra mission. Do not fail a single tale. Oh, चीज ट्रेल करना है तो अपन को यह पता चला है कि इस दरवाजे की चाबी एक इनमें से, इतने सारे छेद में से एक चाबी उस टकले के पास है, और उसके पास एक बुक भी है जिसमें बाकी चाबियों का रहस्य है। ऐसा ये बताया। और ये जो चाबी है शायद उसको ऑटोमन एम्परर से मिला है। ऑटोमन साम्राज्य के बारे में आप लोग पढ़े होंगे दोस्तों, ऑटोमन अपना यहाँ पर को बोलते हैं, टर्किश लोगों को, उनका साम्राज्य पूरा भारत के बॉर्डर तक फैला हुआ था, जो आज जानते हैं सबसे विवादित जगह है। The assassin must not get his hands on that book. When we reach Leandros, we will escort him out of the village. You stay behind and make sure we're not followed. ऑटोमन साम्राज्य में सुल्तान भी होते थे और खलीफा भी, और खलीफा ही सबसे बड़े हैं। ओह शिट, मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। ये जगह पूरा याद होगा, अगर Assassin's Creed आपने 1 खेला है तो आप जान जाएंगे। ये अल्तैयर का जगह है, अल्तैयर यहाँ रहता है। उन लोग के जाते कि मैं खेल करूंगा ऐसा सोच रहा था, पर उन लोग तो आ रहे हैं। नहीं नहीं, अबे ऊपर ही जा रहे हैं, वही जाना है मेरे को। हाथ धाय, चलो चलते हैं, नहीं डरते अपन किसी से। मारो, पहला बार तू करेगा हैं? तू क्या करेगा, तू देखेगा। अतु मार खाएगा सीधा पेट में, उठा के फेंक देना था एकदम। अल्तैयर बहुत ही अच्छा आदमी रहता है दोस्तों, मैं सच बता रहा हूँ, गेम खेला हो तो अपन को पता है। पक्का यही जाना है वाशीटो। कहाँ जाना है मेरे को समझ नहीं आ रहा है, जहां भी जाना है शायद वो ऊपर है। चढ़ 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 चढ़।
यस, मेरे को रास्ता याद नहीं है इसलिए मैं आप सही है, आप सही है। अबे बे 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 क्या करना है, जंप करके ऐसे करना है, पैराशूट ब्रदरहुड से ही आ जाता है दोस्तों, पर मैं महामूर्ख हूँ, आपको दिखाया नहीं हूँ, नहीं तो दिखा देता। पानी में मत गिरना, मेरे को मालूम है क्या क्या होता है इसमें, पानी में गिर जाओगे तो सब निपट जाते हैं। ये देखिए, ये ट्रैम्प पूरा अल्तायर की बस्ती है। इस पार्ट में एक्सियो कर क्या रहा है वो भी बता देता हूँ, ये अपने एंसेस्टर के बारे में पूरे आंसर्स खोजने जा रहा है। फर्स्ट पार्ट में सबसे रिवेंज लेता है, सेकंड पार्ट में ब्रदरहुड बनाता है, और थर्ड पार्ट में ट्रूथ खोजता है, मतलब कि सच्चाई जानना चाहता है कि हो क्या रेला है असैसिन लोग के दुनिया में। ऐसे ट्रेल करना है, गेम अभी बहुत लंबा है दोस्तों, सच बता रहा हूँ, मेरे को पहला प्रोलॉग खेलना ही पड़ेगा। सुमड़ी में घुमड़ी कर रहे हैं अपन, कितना लंबा जाएगा गेम आई डोंट नो, पर आई विल ट्राई माय बेस्ट, जल्दी जल्दी खत्म करूं। ट्रेल कंप्लीट। अरे टकले, अच्छे तबला बजाऊंगा तेरे सर पे। अरे देख लिया मेरे को एक्सियो मिस्टर बुढ़ाऊ, ये क्या कर रहा है, घोड़ा पकड़। ओ शिट, सर ने घोड़ा नहीं रस्सी पकड़ लिया है, अब वो क्या घसीटते हुए जाएगा। यो हाँ सही जाता है लगता है मेरे को, मैं भूल गया हूँ। यस एज आई थॉट, चाचा क्या कर रहा है। आओ! मेरे को भी नहीं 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 नहीं, ये बहुत मुश्किल है। पकड़े रहा एक्सियो, तेरा दांत टूट जाएगा नहीं तो, मेरे को अरे बिल्कुल पसंद नहीं ऐसा कुछ हो जाएगा तो। थोड़ा पास हो, ओह नो, एसी की कमी थी। नहीं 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 नहीं, अरे शट अप, कोई और बात नहीं आता तेरे को, बच बच बच, यहां से अपन पहुंचने वाले दोस्तों, इनाम के तौर पर मुझे मिठाई दीजिए। ओह नो, ओह नो नो, बच बच बच, अबे लटकने का क्या जरूरत है बुढ़ाऊ। कोई रियल लाइफ में ऐसे लटके और बच जाए ऐसा हो ही नहीं सकता, पर ये एक्सियो है दोस्तों, डायनासोर की खाल का आर्मर बनाया रखा है, बहुत घोड़ा चला रहा है। ऊपर पहुंच जाऊं टकले तेरे सर पर तबला बजा दूं, तेरे सर का नारियल पानी पीऊंगा मैं, मेरे को नारियल अच्छे लगते हैं। ओह नो, अब नहा भी लिया मैं, दो बार नहा लिया, एक ही जगह में गोल गोल घुमा रहा है क्या। मैं पहुंच चुका हूं पर ये चीटिंग है। यस, मेरी मेहनत रंग लाई। अरे टकला भाग गया, मैं नारियल पानी पीते रह गया। ओह शिट, टकले के सर पे तबला बजा, अच्छा ये टकला नहीं है। ग्रिंगो बास्तर दो, मैं तेरे को बताता हूँ। अरे यार अब ये बग्गी भी चलानी है,
रथ चलाने से कम नहीं है ये बग्गी। अरे रे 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 आई नहीं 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 यस मुझे चोट लग रहा है चाचा, अब मैं नहीं चाहता ऐसा कुछ हो। अबे बच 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 बच, बच। स्वाहा हो गया वो। अरे टकला कहीं और निकल गया। बग्गी चलाना है दोस्तों, अच्छा है कंट्रोलर पकड़ा हूँ, नहीं तो बग्गी बग्गी हो जाता है। वैसे आप लोग को एक डायलॉग सुनाता हूँ, मेरी बग्गी मेरा घोड़ा, जो मेरे को सब्सक्राइब नहीं किया अब आप लोग बहुत होशियार हो। ए ले तेरा बग्गी। अबे बच कैसे गया चाचा, अबे मेरे पूरे बग्गी का हालत खराब हो रहा है। मैं उधर से जाऊंगा। वेल शिट, एक्सियो के रथ का तो पूरा रथ का रमाचा हो गया है। अबे अब तो मैं मरने वाला हूं लिटरली। यस अपन पहुंच गए। इसको एक ही डायलॉग आता है। ये क्या फेंका, अमरूद नहीं वो तरबूज था। इतनी चोट के बाद भी जिंदा कैसे है ये। डाई यू बास्टर्ड, फुल सिंक्रोनाइजेशन। ये चाचा अच्छे दिख रहे हैं। Do you understand me? Nothing gets through. Leandros! Claire! Nothing goes well, through, well. Bola na wo. Look what crawled out of its hole to die. He's at death's door. Finish him off. Bring me his head or throw yourselves into the canyon. Mere paas health nahi hai. Kill at least 5 guard from his stack. ओके ओए यस भाई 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 जल्दी जल्दी मार, समय नहीं अपने पास। इनके पास मेडिसिन होगा चेक कर, नहीं रुपया पैसा मिलेगा, नहीं पॉइजन मिलेगा, कुछ नहीं रखे इन लोग गरीब लोग। क्या होगा दुनिया का दोस्तों, दस्तूर है लगता है। अपन को हे स्टैक से 4-5 लोगों को निपटाना है। मेरे पास थोरोनिंग नाइफ है। यस कहाँ है, इधर है। कैसे फेंकूं, हाँ अबे फेंकते कैसे, अच्छा ऐसे। हाँ मैं भी कंफ्यूज हो गया था, कंफ्यूज आ गया था दोस्तों मैं। ओहो एक्सियो जी तो बड़े ही होशियार है। This used to be so easy. हाँ सही बोल रहा है, बहुत सरल होता था, मैं भी सोचता हूँ कई बार। यस आर क्यों मार देना था सर। पांच लोगों को हेस्ट टैग से मारना है। वैसे हेस्ट टैग है किधर, कैंसल। एक नहीं पड़ गया। भाग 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 भाग।
hiding here, my friend. Death comes for you. Wow, he's got a shot, Taylor. Oh! Nay, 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 mamar, nay, nay! Yes! हाँ हेल्थ तो मिल गया यार, हद हो गया मेरे पास हेल्थ है कि नहीं, नहीं जीरो है, जीरो है तभी अपन हीरो हैं। किधर किधर से जाएं यार, कंफ्यूज हैं। और ये अभी चढ़ेगा नहीं लग रहा है, इसके पेट में दर्द है दोस्तों। ईगल विजन कैसे दिए? अच्छा ऐसे दिए। थ्रोइंग नाइफ है अपने पास? यस ऑफ कोर्स है, तो एक फेंक देते हैं। ओह शिट, देख ही लिया। मार, स्लो मोशन एवरीवेयर। भाई हेल्थ कहाँ मिलेगा? अच्छा इधर से जाना है। माय ओ माय, अबे बेबे पे के घुस बीच में। एक बंदा खड़ा है वो सामने, वो हटेगा तभी निकलेंगे अपन। ओ शिट शिट शिट, नहीं नहीं नहीं, इधर इधर इधर। मरना नहीं है मेरे को। फॉरेन मार्शल फॉर हायर। भाग, इसको मार सकते हैं अपन। स्पॉट ऑन। एक खड़ा है यहां पर, जल्दी हट, रास्ता साफ कर। नहीं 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 नहीं, अल्लाह बचाए मेरा जान। हाँ चल, खत्म। मर्डरर तो मैं हूं ही चाचा, कुछ नया बता। बिना हेल्थ के मैं यहां तक पहुंच कैसे गया हूं, यही मेरे को नहीं पता। Or am I in charge of an army of drunks swinging sticks? Shut up! Right this way, Ezio. Ah. Nowhere left to run now. Not for me, and not for you. Yes. That's what I think. Cut him down. उसके सर में तबला बजाने का मौका मुझे मिलने वाला है दोस्तों। आजा। तो मैं डांस सिखाता हूं मैं, ये देखो ऐसे ताल से ताल मिलाओ। हेल्थ कहां मिलेगा? अरे ये क्या है, जादू की पोटली, मेडिसिन। मच बेटर, निपटा साले को। है एक एक तानपुरा दे उसके कान के नीचे। अरे गिर गया। सब लोग बिजी हैं, अपन ऊपर चलते हैं। क्यों देख लिया क्या? आजा, तेरा ही तो वेट कर रहा हूं चाचा। Oh,
Which way did he go? Amar. Oh shit. नहीं नहीं नहीं, दोबारा नहीं होना चाहिए ऐसा. पूरे साफ कर दूंगा मैं, मेरे कोई मतलब नहीं इन लोगों से. चलो अबे क्या कर रहे यू बास्टर्ड. एक सीधे आदमी को वो भी जो चढ़ रहा है बिल्डिंग पे उस पर गोलियां चलाते हो, गलत बात. ऐसा नहीं करना चाहिए, कभी भी नहीं करना दोस्तों. आप लोग भी वाह, मतलब मेरे को मारने के लिए अपने सैनिक मारेगा, इससे बड़ा मूर्ख और हो क्या सकता है. अभी 13 साले वहां पर रहता है, बुढ़ाओं को निपटाने के लिए 2 आदमी काफी थे. वैसे तो मैं 5 को निपटा देता हूँ. I don't know. पता नहीं, मैं किसी को भी ऐसे मार देता हूँ. Don't you ever stop howling. Oh. Chalk slam, bitch. Well, the old hound still has a bite. The book you carry, where is it? Niccolo Polo's journal. Niccolo Polo? Do you no good. Not now. We have found one of the Masyaf keys already, and are closing in on the rest. What is in that library is not for you, not for the Templars. You can have Altair's books, Ezio. We only want guidance. We only want directions. Oh. To the location of the Grand Temple. Grand Temple? Tell me more, now. Requiescat in pace. Requiescat in pace. Yeah. डायलॉग कभी नहीं बदलेगा. अपन को बुक से मतलब है चाचा, लेके निकल जा, टकला तो निपट गया. मुर्दे बोला नहीं करते दोस्तों. गेम खत्म, अपना काम क्या बनता. सिंक्रोनाइज खत्म, अपन निकलते हैं. Yes! It is a remarkable piece of work. Mm-hmm. Feel the material, hard as steel, but very light. You want to fool with that thing? I do. I absolutely do. I have been waiting a long time to get my hands on one of these. Okay, you're making me nervous, Bill. Don't be. ये शॉन का आवाज नहीं है दोस्तों, रिबेका का आवाज मैं पहचानता हूँ. ये शायद डेजमंड के डैड हैं. डेजमंड का पप्पा आता है ना असैसिन्स क्रीड 3 में, यही से आता है शायद, क्योंकि जॉन का आवाज थोड़ा कॉमेडिक है. ये अपना डेजमंड जिंदा है, सॉरी उठ गया, सो रहा था इतना देर से. What the hell just happened? You were snooping, wandering outside the Desmond partition. Okay. So once the animus located you, it pulled you back here. Uh-huh. It's just following orders. समझ गया मैं. A fail-safe program. Oh. Trying to keep your poor head intact, whether you like it or not. What are you doing here exactly? Playing. Ja khel phir. Mere se baat bhi mat kar. A lot of waiting. I keep the animus distracted as best I can. For you, so you can explore. Otherwise it might hunt you down like a little virus and, delete you. Well, my guardian angel. There's no such thing. Yeah, I... Thanks. दोस्तों सेव हो चुका है, चेक पॉइंट मुझे मिल चुका है, तो मैं यहाँ पर करूँगा वीडियो का एड. तो अगर मेरा वॉक थ्रू आपको पसंद आया हो, या थोड़ा सा भी कुछ भी इतना सा भी लगा हो, तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए. इनको पॉज करता हूँ मैं, और इस वीडियो कहीं पर शेयर कीजिए प्लीज. तो दोस्तों ये है मेरा Assassin's Creed Revelation का फर्स्ट वॉक थ्रू. So till then, stay tuned and bye-bye friends.